हेलो गाइस, एक बार फिर से स्वागत है मेरे इस चैनल के मोटर्स पे। मैं जने आपके और वीडियो लेके आ गया हूँ। तो गाइस, आज के इस वीडियो में हम आपको दिखाने जा रहे हैं क्या होता है आरसी यानी रिमोट कंट्रोल कार के अंदर। तो गाइस, मैं अपने आरसी हेलीकॉप्टर को भी अनबॉक्स करूँगा। सॉरी, मतलब उसको खोलूँगा, उसके अंदर क्या होता है वो मैं आपको बताऊँगा तो आज मैं इन कार का टॉपिक लिया हूँ। तो चलिए गाइस, शुरू करते हैं वीडियो को। तो मेरे पास यहाँ पे दो कार्स हैं। पहला है लैम्बोर्गिनी, दूसरा है पोर्शा 911 जो बैटमैन कार है। बैटमोबिल तो नहीं कह सकते, लेकिन इसमें बैट का शेप दिया गया है, तो ये है। तो इसे मैंने बचपन में ख़रीदा था। आपको ये मत सोचिएगा कि भाई तू इतना बड़ा हो गया अभी भी ये सब खेलता है। नहीं गाइस, अब तो मैं मोबाइल से खेलता हूँ। मतलब मोबाइल ये सब काश तो मैं तो भूल ही गया, लेकिन सोचा कि कुछ तो काम होंगे ये सब कार के, तो मैं इसे आज आपके लिए ले आया। तो इस आज के इस वीडियो में हम लोग यही बात करने वाले हैं कि इसके अंदर होता क्या है। चलिए गाइस, मेरे पास यहाँ पे दो हैं, तो आप बोलिए किसको चुनूँ, इसको या उसको। मुझे लगता है वो चुनना चाहिए, क्योंकि उसका एक टायर मतलब ख़राब है और ये भी चलता फिरता है, मतलब ठीक है अभी इतना। तो उसे बेकार क्यों करें, मतलब अगर मैं खोल दिया तो कुछ भी मतलब तार हट गया तो बेकार हो जाएगा। लेकिन वो पहले से ही मतलब उसका एक टायर बेकार हो गया है, तो मैं इसे एक करता हूँ। तो चलिए गाइस, ये हेडलैम्प्स यहाँ पे फ्रंट पोर्चा 911 का डिज़ाइन इसमें दिया गया है। पेट्रोल पंप भरने के लिए यहाँ पे कुछ दिया गया था, यहाँ गेट खोलने के लिए। ये देखिए, कार के अंदर बैठने के लिए दोनों साइड। यहाँ पे बैटमैन का साइन दिया गया है, स्पॉइलर मस्त है ना। और यहाँ पे है रेयर हेडलैम्प्स दोनों साइड, जलते नहीं है। बम्पर है, यहाँ पे साइन लगाने के लिए दिए गए हैं। बिल्कुल अच्छी डिज़ाइनिंग की गई यहाँ पे। और अब मैं देखिए टायर्स यहाँ पे है, पिछला वाला टायर नहीं है। तो आप देख सकते हैं ये वाला टायर ख़राब था, इसलिए मैं बोल रहा था कि इसे ये करते हैं। तो यहाँ पे ये है, ऐसे ऐसे पिंस दिए गए हैं। तो मेरे पास भी ये स्क्रू ड्राइवर है, मैं इसे खोलता हूँ अभी से। ओके, तो चलिए खोलते हैं। मैं एक और बात आपको बता दूं, आप लोग सोच रहे हैं मैं इसे बैट मूवी या बैट कार क्यों कह रहा था, तो आप देख सकते हैं ये है बैटमैन। ये उसके पंख जो बाद में ऐसे हो जाते हैं। अच्छा, बहुत अच्छा तरीके से इसे बनाया गया है। ये ऑटोमेटिकली उड़ती है, इसे उठाने पड़ता है। मैं इसे पहले क्यों नहीं बताया, तो आप सोच रहे होंगे। तो मैं बता दूं आपको कि इसे जब मैंने खोला था तो ये लॉक था, मतलब बिना खोले ऑटोमेटिकली होता था ना। तो जब मैं खोला तब ये हो रहा है ऐसे। पंखा खुलेगा तभी ये वैसा होगा, नहीं तो वैसा नहीं होगा। पंखा खोल के आप इसे उठा नहीं सकते पूरा तरीके से, आपको पंखा उठा के उठाना पड़ता है। मस्त है ना, ये मस्त लगा। चलिए इसे अनबॉक्स सॉरी इसे इनसाइड कर, इनका साइड पार्ट देखते हैं। चलिए
तो मैंने इसे खोल दिया है गाइज, आप देख सकते हैं। ये हेडलैम्प्स की लाइट है, ये उठने का लाइट है, यहाँ से वो बैटमैन उठता था। और ये सब हेडलैम्प्स की लाइट यहाँ पे, और मेन मोटर वोटर सब इधर लगा हुआ है। तो चलिए इस सभी पार्ट को खोलते हैं अपने स्क्रू ड्राइवर से। मैं इसे खोल रहा हूँ। मैं इसे खोल के आपको फिर से दिखाऊंगा। तो गाइस आप देख सकते हैं यहाँ पे ये है, मैंने खोल दिया है और ये अच्छा लग रहा है। बहुत कॉम्प्लिकेटेड सा है लेकिन अच्छा है तब भी जैसे ही है। यहाँ पे आप बैटरी लगाएंगे जो पावर देती है, वो पावर ये दोनों तार खींचते हैं। एक माइनस का तार होता है, एक प्लस का तार होता है, तो ये दोनों माइनस प्लस का तार हैं। ये जो माइनस प्लस का तार है यहाँ पे जाती है, जो आपको यहाँ से आप सिग्नल देंगे ऑन या ऑफ। जो सिग्नल देंगे वो आपको उस शायद ये किस काम का है मैं अभी तक नहीं समझ पाया। तो आगे बढ़ते हैं। तो आप जैसे कि ये आप यहाँ पे जाएंगे तो ये मोटर में जाएगा, देख सकते हैं। यहाँ ये तार जो है यहाँ से मोटर में जाता है। जो सिग्नल आप इसे यहाँ से देंगे मोटर में जाएगा, और अंदर मोटर लगे हुए हैं जैसे कि देख सकते हैं। यहाँ पे ये जो है ये थोड़ा सा पार्ट आपको दिख रहा होगा, मैं इसे खोलने की कोशिश करता हूँ, एक मिनट बस। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, मैंने सारे पार्ट्स कुछ पार्ट्स यहाँ पे निकाल दिए हैं। आप देख सकते हैं ये मैग्नेट यहाँ पे लगा हुआ है, ये मैग्नेट है। और ये जो घुमाने के लिए होता है, तो जैसे जैसे इसको घुमाएंगे है ना, ये इसमें से ऐसे काम करता था। यहाँ पे ऐसे लगा हुआ है तो ये ऐसे काम करता था। और यहाँ पे आप देख सकते हैं आप अच्छे से, ये मोटर यहाँ पे लगा हुआ है। ये मोटर ही लगभग सबको पावर करता है और सब कुछ करता है। मोटर से आप देख सकते हैं ये वाला तार जो रेड कलर का तार है ये उधर जा रहा है मोटर की ओर, है ना। यहाँ से जो तार निकल रहा है वो सीधे मोटर की ओर जा रहा है। देखिए यहाँ पे मोटर की ओर जा रहा है ना, ये रेड वाली जो वायर है ये मोटर को चलाने में मदद करती है। और ये सब लाइट वाइट, ये सब सर्किट लाइट वाइट संभालने के लिए मदद करेंगे, इवन उठाने में भी मदद करते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं गाइज, ये घुमाने के लिए यहाँ पे ये दिया गया है, घुमाने के लिए। ओके, आप जैसे इस दिशा में घुमाएंगे तो ये देखिए ये घुमाने के लिए है ना। और यहाँ पे अंदर बहुत सारे चीज़ लगे हुए हैं, थोड़े कॉम्प्लिकेटेड है लेकिन मैंने धीरे धीरे समझ ही लिया। ये टास जो हैं यही एक बहुत महत्वपूर्ण काम करते हैं यहाँ पे। और ये मैग्नेट जो है ये देखिए यहाँ से तार जुड़ी हुई है ना, यहाँ से इसको ले जाती है, यहाँ से ऐसे आ जाती है। तो यही है गाइस इसकी मैकेनिज्म। और मुझे लगता है आपको पसंद आई होगी ये वीडियो। मेरी वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, और मैं उसकी भी व्हाट्स इनसाइड वीडियो जो बनाऊंगा, खैर आज इसकी बनाया, अगले एपिसोड में उसकी, ठीक है। तो अगर उसका भी देखना है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मुझे मेरा आपको ये वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा, शेयर जरूर करिएगा ताकि सभी को ऐसा इन्फॉर्मेशन मिलते रहे। थैंक यू गाइस फॉर दिस वीडियो।